अच्छा जी, मैं ये कहवा बना रही थी। मेरे बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी ज़ुकाम बुखार हुआ हुआ था, तो जैसे कि आजकल मौसम इस तरह का है, तो मैंने इसके अंदर डाले हैं सौंफ, इलायची, पुदीना, दालचीनी डाला है और छोटा सा टुकड़ा, और साथ मैंने थोड़ा सा इतना सा गुड़ डाल दिया था पहले भी। और इसके अलावा अब मैं इसके अंदर डालूँगी अदरक, छोटे से एक पीस काट के अदरक का डालूँगी। और ये बहुत अच्छा जो है, इसके अंदर आप शहद डाल सकते हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है बच्चों के लिए इस मौसम में, बुखार वगैरह के लिए, खांसी के लिए स्पेशली, जिन बच्चों का चेस्ट इन्फेक्शन के लिए भी बहुत अच्छा है, जिन बच्चों को रेशा हो जाता है, बलगम है, ज़ुकाम है, तो ये ज़रूर बना के दें बच्चों को। अगर नहीं है फिर भी दे दें, ताकि बच्चे से सर्दी के असरात से महफूज रह सकें।